अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं औरंगज़ेब और आप देख रहे हैं इज़ मेथड यूट्यूब चैनल। तमाम दोस्तों को इज़ मेथड यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं और तमाम दोस्तों को इस इंटरेस्टेड वीडियो में वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज मैं आप दोस्तों को एक बहुत ही प्यारी वीडियो दिखाने वाला हूं। एक मैंने 60x जूमिंग का लेंस ख़रीदा है जो कि काफ़ी अच्छा मैंने देखा था, काफ़ी उसके रिज़ल्ट थे और वो मैं आपको पूरी उसकी मुकम्मल अनबॉक्सिंग करके दिखा रहा हूँ कि क्या आपको वो ख़रीदना चाहिए या नहीं, क्या आपके पैसे ज़ाया होते हैं वो ख़रीदने के बाद या फिर नहीं। तो वो मुकम्मल जानकारी आप दोस्तों को आज इसी वीडियो के अंदर मिल जाएगी। तो दोस्तों, आपने वीडियो को मुकम्मल देख लेना है और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और नीचे कमेंट लाजमी करना है, क्योंकि कमेंट से मुझे पता चलता है कि मेरे दोस्तों को मेरी वीडियोस पसंद आती हैं, कैसी लगती हैं या फिर बुरी लगती हैं। चाहे कमेंट बुरा करें चाहे अच्छा करें, लेकिन कमेंट लाजमी करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मेरे चैनल इस मेथड को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें, और साथ में घंटी का निशान भी नज़र आ रहा है उसको भी लाजमी दबा लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जी फ्रेंड्स, जिस चीज़ के बारे में आपसे बात कर रहा था वो आपको दिखाता हूँ। मेरा एक पार्सल आया है कराची से, वो आपको दिखाता हूँ। उसके ऊपर क्या क्या लिखा हुआ है ये देखिए, आप देख रहे हैं मुकम्मल तौर पर जिसके थ्रू मेरे पास पहुँचा है। कॉल करियर क्या लिखा हुआ है, और इसके अलावा ये मुकम्मल एड्रेस भी मेरा लिखा हुआ है जिस एड्रेस पे मैंने मंगवाया था, और प्रोडक्ट डिटेल ये लिखी हुई है। और उसके अलावा ये मेरा एड्रेस हो गया, ये मोबाइल नंबर, नाम वगैरह सब कुछ। तो अब इसको ओपन करते हैं और बताता हूँ कि ये चीज़ आपको लेनी चाहिए या नहीं। तो जी फ्रेंड, ये है मोबाइल लेंस 60x, इसकी जूमिंग है। और आप दोस्तों को ये मैं ओपन करके दिखाता हूँ कि ये अंदर से कैसा निकलता है, देखने में कैसा है, और इसके अंदर उन्होंने क्या क्या चीज़ दी है। तो ये पार्सल इस किस्म का मेरे पास आया, जिस तरह आप देख रहे हैं, मैं आपको मुकम्मल दिखा रहा हूँ। ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ है। आप दोस्तों को भी ये चीज़ ख़रीदनी चाहिए या फिर पैसे ज़ाया होते हैं, तो ये आपको आज अंदाज़ा हो जाएगा इससे कितना इसका रिज़ल्ट है। मैं आपको इसका रिज़ल्ट वगैरह सब कुछ दिखा दूंगा, और क्या क्या चीज़ इसके अंदर मिलती है वो भी आपको लाजमी दिखाऊंगा एक चीज़ करके। तो वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, काफ़ी इंटरेस्टेड चीज़ है। देखते हैं इसकी पैकिंग कैसी है अंदर से। पार्सल तो हो गया ये उन डिलीवरी वालों का, ये जैसे भी हुआ कोई बात नहीं। जी फ्रेंड, ये देख रहे हैं, आपको ये दिखाई दे रहा है अंदर से, ये अच्छे से देख रहे हैं आप। पैकिंग तो काफ़ी बढ़िया है, अच्छी पैकिंग की हुई उन्होंने। ऊपर टेप लगा के, सॉरी सीजर में लाना भूल गया, तो कोई नहीं, हाथ से ही इसको उतार लेते हैं। पैकिंग तो काफ़ी मजबूत है, काफ़ी अच्छी है, और इसका बॉक्स भी काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है बॉक्स भी। ये देखे मुकम्मल, ये आप देख रहे हैं मुकम्मल। ऊपर लिखा हुआ भी है ये पैंडा बिनोकुलर्स। ये चीज़ आप बॉक्स के ऊपर देख रहे हैं, अंदर भी यही चीज़ होती है या नहीं, क्या क्या सामान मौजूद है वो भी ओपन करके दिखाते हैं। तो साइड पे देखते हैं क्या क्या लिखा हुआ है। परफेक्ट फॉर किसके लिए? बोटिंग, याचिंग, स्पोर्ट्स, बर्ड वॉचिंग, यानी ये चीज़ें ऐसे देख सकते हैं। ऑटो रेसिंग, हॉर्स रेसिंग, हंटिंग, बीच एंड ट्रैवल। तो ये चीज़ें इसके थ्रू हम देख सकते हैं आसानी के साथ।
तो अब बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर और क्या मौजूद है। सबसे पहले हमें देखने को मिलता है एक कैप्चर करने वाला, जिसके साथ हम इसको लगा के मोबाइल के साथ अटैच करते हैं। काफ़ी मजबूत है ये भी, आपको नज़र आ रहा होगा। तो इसको साइड पे रखते हैं अब और देखते हैं कि और क्या है जी। और एक छोटा सा ट्राइपॉड उन्होंने दिया है स्टैंड, जिसके ऊपर हम इसको रख के कोई ना कोई वीडियो बना सकते हैं। जी दोस्तों, बिल्कुल ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसको यहाँ पर स्टैंड करते हैं, इसके ऊपर वो रख कर देख सकते हैं। छोटा सा है ट्राइपॉड, क्यूट सा लग रहा है। यहाँ पर इसके ऊपर कैसे फिट करना है वो भी आगे जाकर समझ आ जाती है। अब मज़ीद आगे देखते हैं मज़ीद आगे क्या चीज़ है। ये भी कोई चीज़ है इसके अंदर ही फिट करने वाली, क्योंकि मैं अभी फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, तो देखते देखते पता चलेगा कि कौन सी चीज़ कहाँ लगानी है। तो अंदर काफ़ी बढ़िया से पैकिंग उन्होंने की हुई है। ये साथ कवर है, मजबूत कवर लग रहा है। अच्छा, ये खाली बॉक्स हो गया। इसके अंदर अब एक और चीज़ है, ये एक दी गई है बॉक्स ही है, इसके ऊपर सारा सामान लिखा हुआ है कैसे इसको इस्तेमाल करना है। तो चलें इसको साइड पे रखते हैं, हम खुद ही देख लेंगे। और तो कुछ नज़र नहीं आ रहा है इसके अंदर, बस खाली हो गया। इसको साइड पे करते हैं। नेक्स्ट इसको ओपन करके देखते हैं कि हमारी जो मेन चीज़ है वो कैसी है। तो मेन चीज़ ये अंदर से निकल रही है। इसके साथ ये टिश्यू सा दिया गया, जिसके ज़रिए हम लेंस को साफ़ कर सकते हैं, क्लीन करके उसके बाद यूज़ करना होता है। अंदर से ये साथ में ये कोई केयर वाली चीज़ है, इसकी जो केयर करती है ताकि चीज़ ख़राब ना हो, ये भी साथ दी गई है। इसके अलावा ये है हमारा लेंस, जो मेन चीज़ है जिसके लिए आप देखने के लिए तरस रहे थे। ये वो चीज़ है, काफ़ी अच्छी चीज़ है, वज़नी है, वेट इसका बहुत ज़्यादा है। और साथ ये वो दिया गया एक लटकाने वाली रस्सी है। इसके ऊपर ये भी वो साइड देखने के लिए ये लिख दिया हुआ है। काम कर रहा है। तो उसके अलावा यहाँ पर ये फिक्स करना होता है। ये ट्राइपॉड जो साथ स्टैंड दिया गया है यहाँ पर फिक्स किया जाता है। और ये वाली चीज़ मेरे ख्याल में मोबाइल के साथ जब हम लगाते हैं तो वो तब होती है। अब इसको पिछली साइड देखते हैं, इसका वो कवर उतार के ये कवर दिया गया और ये अंदर से लेंस आपको दिखाई दे रहा है, जिसके थ्रू ये दूर की चीज़ को करीब लाता है। और ये साथ दूर और करीब करने के लिए ये चीज़ है। चलें इस तरफ से देख लिया, अब इसको बंद कर देते हैं। तो अब ये तरफ देखते हैं कि इस तरफ ये क्या चीज़ है, कैसे तो ये खुलता कैसे है। अच्छा, वाह, ग्रेट। काफ़ी बढ़िया चीज़ लग रही है यार। इसके थ्रू हम शायद चीज़ों को करीब कर सकते हैं। ये जो लगा हुआ बटन, ये घुमाने से ये चीज़ आगे पीछे होती है। इसके ऊपर लिखा हुआ ये वाली 40 × 60 और नीचे 1500 m एंड 9500 m। तो अभी मैं आपको ये लगा कर इसका पूरा सेटअप दिखाता हूँ कि ये कैसे फिट होता है। चले मैं आपको मुकम्मल इसको सेट करके दिखा देता हूँ। फ़िलहाल इसको ऊपर लगा देता हूँ और इसके बाद मैं आपको मुकम्मल इसको
साथ लगा के दिखाता हूँ और कुछ इसके रिज़ल्ट भी मैं आपके सामने शो करूँगा। रिज़ल्ट के जो ज़्यादा लोग होते हैं ना वो इसका रिज़ल्ट नेट से उठा कर ना वो ऐड कर देते हैं, लेकिन मैं इसका ओरिजिनल जो रिज़ल्ट है ना वो आपको दिखाऊंगा। तो चलिए आपको इसकी मुकम्मल सेटिंग करके दिखाता हूँ कैसे इसकी करनी है। जी बिल्कुल, मैंने स्टैंड करके आपको दिखा दिया। ये इस तरह इसकी जो ये जगह है ना, ये जगह है ना, यहाँ पर इसका हम मोबाइल यहाँ पर हैंग करते हैं, लटकाते हैं इसके साथ कैप्चर करके, तो फिर आगे वीडियो बनाते हैं। चाहे इसको लगाएं, ये वाली चीज़ जो है इसको लगाएं ना लगाएं, तो यहाँ पर वैसे मोबाइल को लटकाते हैं और आगे से ये हटा कर इसकी वीडियो बनती है। मैंने हटाया नहीं, जस्ट मैंने इसको स्टैंड किया कि देखा ये कैसे स्टैंड होता है। पर सॉरी, क्योंकि ये काफ़ी वेट इसका ज़्यादा है, लेकिन इसका जो ट्राइपॉड है वो काफ़ी छोटा है, तो इस वजह से ये मैंने अच्छे तरीके से इसको स्टैंड भी नहीं किया। अब ये अपना दांत तोड़ने की कोशिश कर रहा है। तो अब इसके रिज़ल्ट मैं आपको दिखाता हूँ, जस्ट वेट कि कैसे इसका रिज़ल्ट है। कमाल चीज़ तो वही होती है, बाकी तो ये जो कुछ भी है ठीक है, लेकिन मेन चीज़ इसकी है कि ये दूर की चीज़ को करीब कैसे लाता है और इसका रिज़ल्ट कैसा है, कि हम इससे DSLR का काम ले सकते हैं या नहीं। तो चलें अब दिखाते हैं। ना सारी सारी रात जगावी आन दया सजना, लम्मिया उड़ी का दिन प्यार दे माही सनू भुल ना जावी। जी दोस्तों, तो आपने 60x जो लेंस था मोबाइल लेंस, उसकी आपने वो सारी अनबॉक्सिंग आपने देख ली है। तो आपको उम्मीद है अच्छी लगी होगी। तो आपको रिज़ल्ट मैं साथ ऊपर स्क्रीन पे शो कर दूंगा, लाजमी शो कर दूंगा, तो आपको ख़ुद पता चल जाएगा ये रिज़ल्ट अच्छे हैं या नहीं अच्छे। अगर आप ये चीज़ ख़रीदना चाहें तो यही ख़रीदिएगा। ये बहुत अच्छा है, बहुत ही इंटरेस्टेड है, बहुत अच्छी वीडियो या ये फ़ोटो शूट करता है और दूर की चीज़ को काफ़ी अच्छे से जूम करता है। लेकिन एक चीज़ इसकी बहुत बुरी है, इसका जो क्लिप है पकड़ने वाला मोबाइल को वो सही से पकड़ नहीं पाता। ये मैंने जजमेंट की है, क्योंकि मोबाइल जो हम फिट करते हैं तो जब हम उसको छोड़ते हैं तो वो मोबाइल नीचे की तरफ सिरकने लगता है, यानी कि कैमरे से उसका जो है ना जूमिंग वो कैप्चर करने वाला वो आगे से हट जाता है। तो जब वो हटता है तो फिर मोबाइल की जो फ़ोटो आनी है वो सही तरीके से नहीं आ पाती। तो इसका रिज़ल्ट जो वो मैं आपको स्क्रीन पे साइड पे या फिर किसी जगह में शो कर दूंगा, मोबाइल का ओरिजिनल रिज़ल्ट, और उसके साथ जो रिज़ल्ट आता है वो भी मैं आपको शो कर दूंगा कि वो कैसे इसकी जूमिंग है। और अगर आपने लेना हो तो इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, वो लिंक आपने ओपन करना और वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो लास्ट में यही कहूँगा कि जिन दोस्तों ने मेरे चैनल इस मेथड को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वो जल्दी से अभी इस मेथड चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और मज़ीद साथ में आपको घंटी का निशान भी नज़र आ रहा होगा वो भी दबा दें, ताकि आने वाली वीडियो और इंटरेस्टेड वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.